गुड मॉर्निंग भैया. एज मैम जस्ट टोल्ड, इट इज हर बिग थिंग. वो उनकी बड़ी बड़ी फन है कि वो ऐसा बोले. और मैं आज यहाँ पे आपको लेक्चर देने नहीं आया हूँ. आई एम हियर टू टेल यू ऑल व्हाट इज द जर्नी ऑफ लाइफ. एंड समडे आई रिमेंबर सिटिंग एट योर प्लेस एंड हियरिंग टू समवन एल्स एंड दैट इंस्पायर्ड मी. And this session is done only by Kalavati ma'am, and it's really very important for students of your age. So you are from first year or second year? First year. So, pehla main apne aap ke baare mein bolunga. I am Prithvi Niradiman, and I am a BA graduate from the same school, college. And the thing is, टुडे इफ आई एम स्टैंडिंग हियर विद ऑल दी अचीवमेंट्स, जो जो मैंने अचीव किया है वो एक सफर रहा है. वो सफर कोई भी सफर हो, जिंदगी सफर हो या कोई भी सफर हो, वो कठिनाइयों से भरी हुई रहती है. एंड टू फेस दोज प्रॉब्लम्स एंड ट्रबल्स इज वॉट मेक्स अस हु वी आर. सो आई रिमेंबर, आप मैम को पूछ सकते हो मैं कैसा था. मैं एक इंट्रोवर्ट समझते हो क्या होता है, किसी से भी बात नहीं करता था, कोई दोस्त नहीं था, बहुत गिन के एक दो तीन दोस्त थे उतना ही. एंड आई रिमेंबर व्हेन आई वाज इन स्कूल एंड माय स्कूलिंग आई हैव डन फ्रॉम सेंट पॉल्स हाई स्कूल. सो कमिंग फ्रॉम सच अ स्कूल and you know it's all boys school, so this atmosphere was something mind boggling to me. ये सब बहुत ही चौंका देने की एटमोसफियर था मुझे. क्यों? क्योंकि यहाँ पे अलग तरीके से लोग थे. आई वॉज नॉट यूज टू सच एटमोसफियर. बट वॉट हैपेंड इन द ईयर्स टू कम इज वॉट मेड मी हु आई एम. I'm not telling that I have done great things. I've not done anything extraordinary. I've done what normal people could do with the opportunities given. हमारे सब के पास opportunities रहते हैं. हम सब जो चाहिए वो कर सकते हैं. लेकिन हमारा attitude हमको decide करता है कि ये इंसान क्या करेगा. सही है? Yes. So let me start with the journey. I personally am a UPSC aspirant. Being an UPSC aspirant, taking up, I scored 90% in SSLC. Despite scoring such number of marks, you know the society's attitude towards choosing something that is out of the box. Science should be kuch aur banaya to, you know the attitude. And that too, from that point of view, I was choosing arts, which was a big hurdle. तो मैंने क्या किया कि मैंने जाके मेरे पेरेंट्स को बताया कि मुझे UPSC करना है. And how did I get the inspiration to be a civil servant, to choose this path? Was I attended a seminar. It was held in Lokmanya Tilak Hall. There was the youngest IAS who had come. His name was Ansar Sheikh. He was ARI 3, that is All India Rank 3. He was a auto driver's son. What was he? So, if you have the aim, if you have the resources and if you have the determination, you can do whatever you want. That day I had one-on-one conversation with him. उसके साथ मैंने बात किया personally. और वो session में मैंने बहुत सारे questions पूछे उसको. So he was like, I want to have a word with you. There was like thousands of people in that hall, but he managed to spot me and he said, I want to have a personal conversation with you. I went and had a conversation with him.
I told that this is my situation. I have scored so and so marks और मुझे parents science लो बोल रहे हैं मुझे आपकी तरह बनना है. तो वो बोलते अगर तुझे करना ही है तो science क्यों? He himself was a BA student. He himself had chosen arts. UPSC is all about the arts subjects like history, political science and stuff. So it was like, if you are so determined, choose something that is gonna help you. That day I went home and I was very stubborn to my parents. I was like, I don't care what you do, I am going to choose arts. फिर भी मेरे पेरेंट्स क्या किए, साइंस में डाला और व्हाट डिड आई एंड अप डूइंग देयर? आई अटेंडेड 2 to 3 months ऑफ क्लासेस इन साइंस. आई वॉज फीलिंग सफोकेटेड. आई वॉज नॉट एट ऑल नॉर्मल इन दैट फील्ड ऑफ स्टडी. सो आई वेंट देयर, आई अटेंडेड क्लासेस ब्लाइंडली विदाउट इंटरेस्ट नथिंग. So I decided one day I was fed up. So I told my parents. I can have a conversation with my parents. I was enough and again I had a conversation with my parents. So what did they say? They were like, you are not able to manage science, that is why you are doing all this. Were they wrong? They were wrong, but the way they are thinking is not what they are, that is what the society thinks. We all are stuck between this loop of what others think, don't we? Yes. Even you are sitting here. मेरे दोस्त ने क्या कहा? अगर मैं ऐसा करता हूँ तो वो क्या कहेगा? These things keep us in that loop. So my parents also was normal people. They felt so and they told me on my face that तुझे साइंस पढ़ने नहीं हो रहा इसलिए इतना सब कर रहा. So I was like, if that is the case, let me challenge you. I challenge my own parents. I told them that there is upcoming unit test, which is of 50 marks each. And I challenge them that I am going to take out in all the subjects. And if I do that, you all are going to just change my course and put me in arts. So I accepted the challenge. J2 said, okay, fine, if that is the case. And I wrote my exams. I did very well. I scored out in each and every subject. In all of the subjects that were there. So without a question being asked, I was told my parents that you are gone nuts. You are doing so well and you are still choosing things like this. What are you doing? Are you in your mind or what? You won't believe, my parents put me to a counselor. They thought I was gone mad. I was put to counseling. The psychiatrist had their round of counseling. And yes, I ended up even convincing the psychiatrist that I have reasons to my decisions. So in the end, the psychiatrist also told that you are something out of the box. I have not come across any student who is so determined and who has plans up front. So the psychiatrist ended up telling my parents like, let him do what he wants to do because he has reasons to back it up. That is when my parents were convinced and I was put to science, put to arts. So here I come in arts. I have chosen something that out of lot of challenges, इतना सारा कुछ होने के बाद में मैंने आर्ट्स किया था तो मेरे ऊपर डबल प्रेशर था. प्लस आर्ट्स सब्जेक्ट्स जितना आसान लगता है उतना आसान नहीं होते. फॉर दैट मैटर एनी सब्जेक्ट इज नॉट ईजी. सब्जेक्ट्स आर मेड टू बी स्टडीड इन अ पर्टिकुलर वे. एंड आई कम टू आर्ट्स. हियर इन आर्ट्स इट वॉज अ डिफरेंट एटमोसफियर ऑल टूगेदर. Because you know there are people coming from village backgrounds, people coming from urban backgrounds, and all type of multicultural atmosphere, which I was not used to. But trust me, that helped me. Wo atmosphere
बहुत बहुत ज्यादा काम आया। पहला पहला मैं क्या करता था, उससे दूर भागता था, आई यूज टू रन फ्रॉम इट, बट विद टाइम आई गॉट इन टू इट। मैंने किया और टिका रहा हूं, वॉट इज इंपॉर्टेंट टू स्टे नॉट टू क्विट। सो आई स्टूड देयर, आई टुक ऑल द चैलेंजेस, आई डिड ऑल दैट आई कुड, देन आई डिसाइडेड दैट मैं सिर्फ पहला क्या करता था कि चुपचाप एक कोने में जाके बैठता था। कलावती मैम मुझे क्लास में पूछा करती थी कि ऐसा क्यों बैठा है सामने आके बैठ, सबके साथ मिंगल हुआ कर। आई वॉज नॉट जस्ट देयर, आई वुड जस्ट कम ब्लाइंडली, आई वुड टू सिट, इट्स सो मच हैपनिंग, आई वॉज जस्ट लॉस्ट, क्योंकि मेरे ऊपर वो दबाव था कि मुझे कुछ करना ही है। फिर आई गेट इट, आई गॉट अलॉन्ग विथ ऑल दीज थिंग्स विद द हेल्प ऑफ कलावती मैम, शी हेल्प मी अ लॉट इन द सेंस शी टोल्ड ऑल ऑफ दिस दैट्स हैपनिंग इज हैपनिंग फॉर द राइट रीजन, यू हैव चोजन वॉट यू वॉन्ट टू डू एंड यू हैव चोजन वॉट इंटरेस्ट यू, दैट इज इम्पॉर्टेंट। देन वी गेट अलॉन्ग एंड आई डिसाइडेड लाइक जस्ट कमिंग टू कॉलेज एंड गोइंग मेक्स नो सेंस। हाउ मेनी ऑफ यू ऑल just come to college and go, just attend classes and go here? There are like 80-90% of the students do that. और मैं यहाँ पे इसलिए आया हूँ कि हर एक व्यक्ति में एक talent होती है and that talent should be utilized in a proper way. Why am I saying this? Because I wasn't aware of my talent. But I decided someday that I got to do something apart from just coming to college and going. So मैंने क्या किया? मैंने competitions में भाग लेने शुरू किया। First I remember my first ever competition was an essay competition in college, and there was our senior called Sanjana Didi, and she was the role model to many of us because she was the one who gave us the lecture that I am giving you today. She was extraordinary. She was the most humble and down-to-earth person, and till now I've never come across someone like her. So she was the one who was supposed to correct our essays and select the best one to choose for the competition. So what did I do was I wrote an essay. The essay was about rocket science. And I did write and I sent it to her. She read my essay and she personally came to me saying that, is this true that you have written this? I said yes. So she was like, don't give up, I have chosen you for the competition and trust me that these essays are not ordinary. So what I did was, I got inspired that somebody liked my essay and somebody liked what I wrote. So I went to this competition and again a new atmosphere, new challenges, you know, it was not a big competition, I'm telling you. Chota competition tha. Koi yahan pe GA mein tha, government competition tha. So I went there. Gaya aur maine jo maine prepare kiya tha wo likha. And I had no expectation whatsoever because it was my first ever competition in the college. So I ended up winning there out of nowhere. That helped me. I was like, yes, this is it. This is what I'm good at and I should be doing what I am doing. This journey went on and on and on. But it is not that I did not fail. ऐसा नहीं कि मैं हर जगह गया और जीत के आया, ऐसा कुछ नहीं। बट वेन यू स्टार्ट शोइंग रिजल्ट, दैट इज वेन यू नो पीपल स्टार्ट नोटिसिंग। आई मेड अ नेम फॉर माई सेल्फ इन कॉलेज। कोई भी कॉम्पिटिशन आता था, मुझे पूछे बिना लेक्चरर्स मेरे नाम डाल देते थे। क्यों? क्योंकि मैं रिजल्ट दिखाता था और वो एक फेथ था कि ये उसका 100% देगा। And all of this happened only because of one thing, that is, what is that? Determination of not giving up.
नो इफ यू स्टैंड देयर एंड बिलीव इन योरसेल्फ यू कैन अचीव ग्रेटनेस. विद दिस कॉम्पिटिशन आई वेंट ऑन टू अ जर्नी ऑफ विनिंग सेवरल स्टेट लेवल नेशनल लेवल कॉम्पिटिशन. आई वेंट टू दिल्ली. It was a youth conference, World Youth Conference. From 157 countries, I was chosen as to represent India as an Indian delegate. What was my role in that Indian delegate is to be an Indian ambassador in the conference. It was held in Delhi and it was blessed with the presence of our ex-president Ramnath Kovind sir. He was there and there were a student who was not able to adjust himself in a college atmosphere is now supposed to be representing a country in front of 157 countries in the world, and it's a big burden because you have a lot of responsibilities when it comes to such a thing. So maine kiya, I did it and I was blessed with the acknowledgement of the best delegate in Delhi. I was given the acknowledgement by our Prime Minister for being the best delegate in the youth conference. This is my journey what has been, and sirf aise bolke nahi. मेरा जो जर्नी रहा है स्टार्ट हुआ था ऐसे से. देन आई स्टार्टेड गोइंग टू डिबेट कॉम्पिटिशन्स, एजुकेशन कॉम्पिटिशन्स, स्पीक एंड स्पीक कॉम्पिटिशन्स. आई स्टार्टेड राइटिंग पोएट्री ऑफ माय ओन. आई स्टार्टेड पब्लिशिंग माय पोएट्री. टुडे आई हैव ऑन दिस डे आई हैव अ टोटल ऑफ 100 पोएट्रीज पोस्टेड इन डिफरेंट वेबसाइट्स अक्रॉस द वर्ल्ड. एंड I do freelancing work. I have clients all over the world. So, what am I saying is, if someone like me, I didn't know where I was going. If someone like me can do something like this, I definitely know for a fact that each one of you can do all what you all wish for. In fact, you can do much more than what you all wish for. You know, there is a story. Have you ever heard a story of a butterfly? Titli ka ek kahani hai. You know how a butterfly blooms, right? Yes. From a cocoon to being a wonderful, colorful butterfly. A butterfly in cocoon, there was a man standing, okay? And he was pretty dumb enough. But he was a very good human from heart. And he saw that cocoon struggling. He thought it was stuck. So what did he do? Usne kya kiya? Usne jaake usko, he went there with the attitude to help that cocoon. To help it come out of it. Because that cocoon was struggling to get out. So he went and he released that butterfly. In the sense, he opened that cover that's there. You know what happens when a cocoon is tampered with at that stage? It becomes limbless its whole life. Usko udna nahi aayega. You know why? Why am I sharing this story? You know, we often feel that हाँ मेरा दोस्त अभी कुछ कठिनाई से जा रहा है तो मैं उसका हेल्प कर सकूंगा, तो मैं जाके उसको हेल्प कर दूं. बट एट टाइम्स आई एम टेलिंग यू दैट इट इज नॉट अ बैड थिंग टू हेल्प समवन, डेफिनेटली हेल्प देम, बट डोंट गो बियॉन्ड एंड अबाउट टू हेल्प अ पर्सन सो दैट दे लूज देयर ओन सेल्फ. यू नो दैट कपूर डिड इट आस्क फॉर हेल्प? नो, इट डिड नॉट. क्या उसने पूछा था कि आके मुझे मदद करो? पर उसका someone helped him with a good attitude. But kya hua uske sath? It can never live its whole life. It is limbless for its entire life now. Sahi hai? To main kyun bata raha hu ye cheez?
sometimes in life it is good to face problems. Problems हमको face करने से हम better होते हैं. When we have troubles, don't run away from it. Have the courage to stand there and face them, fight them. That is when you're going to win someday and get better. Difficulties will come along, but these difficulties are the ones which determine us. समझ लो मैं क्या बोल रहा हूँ. We are in that state of mind that हाँ मुझे कुछ करना है तो करेंगे ना, बाद में करेंगे, चलेगा एटीट्यूड, कल करेंगे, परसों करेंगे. ऐसा एटीट्यूड, यू नो व्हाट इज दिस कॉल्ड, दिस इज कॉल्ड प्रोक्रेस्टिनेशन. दिस प्रोक्रेस्टिनेशन मेक्स अस लेजी. Does anyone know what is lazy? आलसी किसको बोलते हैं? कामचोर. सही है? So being lazy does not mean that you take things for granted. A lazy person is not someone who does not aspire things in life. He is not wishes anything from life. ऐसा नहीं है. You know the Bill Gates quote, right? Yes. What did he say? Anyone here? Yeah? He says that it's a difficult task, it is to a lazy man. Because that lazy man will find very easiest way to find it. Exactly. Hire a lazy man because he'll find the easiest way to do the task. Right? क्यों? क्योंकि वो काम करना नहीं चाहता. He has different plans. So I'm telling you all that being lazy is not wrong, but being lazy is different from being a procrastinator. This is the age that you all have to find yourself. अगर आप कुछ करने की इच्छा रखते हो तो ये एज से शुरू करना चाहिए. Because I see potential in each one of you sitting here. ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं है. बिकॉज आई हैव अ लॉट ऑफ थिंग्स दैट हैज हैपेंड इन दिस कॉलेज, और मैम भी जानती है क्या क्या हुआ है, कैसा हुआ है हमारा. मेरा सफर में कलावती मैम का हाथ हर जगह पे है. वी हैव वॉक टुगेदर. क्यों? क्योंकि हमारा एक ही टीचर इस कैंपस में ऐसा है कि शी इज हैप्पी टू लेंड अ हेल्पिंग हैंड टू एनीवन हु शुड स्ट्रगल. शी पॉइंट्स आउट द पीपल हु शी थिंक्स आर पोटेंशियल इनफ टू डू थिंग्स. मैं कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टूडेंट नहीं था आज तक. मुझे हिंदी आज तक इतने पढ़ने नहीं आता, मतलब इतना भी नहीं. But I was not a bright student in Hindi. मुझे कभी भी पढ़ने के लिए बोलते थे तो मैं मैम को सीधा बोल देता था कि मैम आपका एक क्लास जाएगा, मेरा एक पैराग्राफ खत्म होने तक. So what am I telling you is that अगर extraordinary रहने की जरूरत नहीं है कि आप कुछ कर सको. You be yourself. That is the biggest differentiator of all things, because she is not similar to her. She has different potentials and she has different potentials. That is how we are brought into this world. So हम हमेशा क्या करते हैं, नहीं मुझे उसके तरह बनना है, उसके तरह रहना है, करते हैं ना ये सब. नहीं मेरे फ्रेंड ने वो ड्रेस लिया, मैंने भी वो ड्रेस ले लिया. ये सब साधारण सी एग्जाम्पल्स है, लेकिन ये जो छोटे छोटे चीज है वही हमको बड़ा बनाती है. एक दिन कैसा बनाएगा? एक दिन हमारा फ्रेंड जाके कॉमर्स के बाद में एमबीए लगाए. अगर तुम यूज में है तो जाके बीकॉम लगाए. तो आप भी क्या करोगे?
नहीं मेरे फ्रेंड का यार, तो मैं भी जाऊँ. What really matters, what you want to be is what that decides. कभी भी रिस्क से डरना नहीं. You won't believe, I today standing here, I have completed my BA and I have taken a risk right now. I have chosen a master's degree going abroad. आज से 21 दिन में I'll be in a European country, Ireland, doing something that I've never studied before. That is business management. बहुत सारे लोग मैं जब ये बोलता हूँ तो वो बोलेंगे कि अरे तू तो BA किया है, तेरे से क्या होगा. That is what really matters. What really interests you, choose that subject. When there is interest, there is no subject that can be difficult. I have chosen it so that I can do what I want. I know most of you are might be thinking, ये करना क्या चाहता है, क्या है आर्ट्स, बाद में BA किया, बाद में अभी बिजनेस मैनेजमेंट में जा रहा है. There is a reason for this. We are in a full of competition world. अगर बैकअप के बिना हम कुछ करना चाहते हैं तो कुछ नहीं होगा. BA डिग्री से क्या होगा, BCom डिग्री से क्या होगा, आजकल कुछ होगा. If you want to do something, you got to take risk. BA इसलिए चूज किया क्योंकि वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को हेल्प होगा. लेकिन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्लियर करूंगा ये श्योरिटी मैं दे सकता हूँ, मुझे कॉन्फिडेंस है, मेरे सब फैमिली को कॉन्फिडेंस है कि मैं करूंगा. सब के सब टीचर्स बोलते हैं कि तू एब्सोल्युटली यू विल क्लियर द सब्जेक्ट, यू विल क्लियर द यूपीएससी. लेकिन क्या मैं वो रिस्क ले सकता हूँ. अगर क्लियर नहीं हुआ तो ऑलवेज हैव अ बैकअप प्लान. बैकअप का भी बैकअप रखना चाहिए जिंदगी में, क्योंकि लाइफ हैज इट्स ओन थिंग्स, उसका अलग ही प्लान रहते हैं. तो बैकअप का भी बैकअप रखना चाहिए. कैसा बैकअप का बैकअप रखोगे. अगर मैं कॉम्पिटिटिव में नहीं होगा तो आई हैव अ मास्टर्स डिग्री एंड विद दैट मास्टर्स डिग्री आई कैन आई सर्वाइव गुड इनफ आई कैन. तो मैं ये क्यों बता रहा हूं कि कोई भी चीज से आप सेटिस्फाइड ना रहो. बीइंग सेटिस्फाइड इज व्हाट, व्हाट इज बीइंग सेटिस्फाइड. बस मेरा पेट भर गया, मैं खुश हूं, अभी मैं सो जाऊंगा. ये एटीट्यूड जिंदगी में नहीं चलेगा. क्यों नहीं चलेगा, क्यों नहीं चलेगा. ये एटीट्यूड बहुत डेंजरस है, क्योंकि हम एक ना एक दिन वी विल बी इन इट्स कंट्रोल एंड बीइंग इन दैट कंट्रोल इज बीइंग व्हाट वी आर लेटिंग दैट कंट्रोल अस. वी ऑफन डू दैट थिंग. देयर इज अ बुक कॉल्ड द पावर ऑफ सबकॉन्शियस माइंड. You know, our subconscious mind is a very powerful thing. आप कैसे खाना खिलाते हो पेट के लिए, वैसा आप thoughts अपने subconscious mind को खिलाते रहते हो daily. And that subconscious mind is a very dangerous thing, because तुम्हारे conscious mind से subconscious mind बहुत ज़्यादा powerful रहता है. कैसा रहता है? Because when that powerful subconscious mind gets more active than your conscious mind, it will take control of all that you wish for. So don't let that get in your control. And as I'm telling you, you said you're a first year student, so you have like a long way to go. You have like a big journey in front of you. Don't be scared of choosing something that is not meant for you. ऐसा कुछ होता ही नहीं है, ये मेरे लिए बना नहीं है, ये मैं नहीं कर सकूंगा. This attitude is not right. I'll give you an example. Have you heard the name of an athlete, a shooter called Caroline?
You have? Yes. Let me tell you the story of an athlete called Caroline. He was a shooter. He was a pistol shooter. So वो क्या कर रहा है कि वो शूट करने के लिए ही इज नोन द बेस्ट इन हिज फील्ड. वो उससे बीट करना कोई जानता ही नहीं है, ऐसा बंदा. बट वॉट हैपेंड, ही वॉज इन मिलिट्री. ओके, सो ही लॉस्ट हिज शूटिंग आर्म इन अ वॉर. ही लॉस्ट हिज शूटिंग आर्म. सब लोग उसने उसको आके बोला कि अब छोड़ दे यार, भगवान का इच्छा नहीं था कि तेरा सफर इतना तक ही था, तो बी सेटिस्फाइड विद व्हाटएवर यू आर. लेकिन कैरोली ने क्या किया, ही गॉट अप, ही डिड नॉट गिव अप. ही गॉट अप एंड ही स्टार्टेड ट्रेनिंग हिज लेफ्ट आर्म. ही स्टार्टेड ट्रेनिंग हिज लेफ्ट नॉन शूटिंग आर्म. उसने प्रैक्टिस किया, बहुत बहुत ज्यादा प्रैक्टिस किया. एक दिन He went to the Olympics, but वो Olympics cancel किया due to World War. Did he give up then? He went to another Olympics. He trained and Olympics दो दो तीन तीन Olympics देना आसान बात नहीं होता है. कितना years का gap होता है Olympics के लिए? 4 years. ऐसा 2 या 3 Olympics cancel किया गया उसके लिए. So that is how many years? Approximately 8 to 12 years. With all that thing that has happened, he has lost his shooting arm. With so many negative people inputting all their thoughts, उसने क्या किया? He did not give up. He took it in a positive way कि उसको और ज़्यादा समय मिला कि वो उसका non-shooting arm को best arm बना सके. He went in. Finally. There was a Olympic which he attended to, and everyone was shooting from their best shooting hand, and Cavalli was shooting from his non-shooting hand. What did he do? सब लोग आके बोला ये क्या मारेगा, ये क्या होगा. But he did ended up defeating the best shooting arms from all of them, and with a non-shooting arm. So his non-shooting arm became the best shooting arm. इतना difficult हमारे life है, हमारे life इतना difficult है. हम अगर छोटा सा कहाँ पे तो चोट लगता है तो हम क्या बोलते हैं, नहीं मैं आज कॉलेज नहीं जाऊंगा, नहीं मुझे लेक्चर बैठने का मन नहीं कर रहा, मैं घर चल रहा हूँ, मुझे सर में दर्द हो रहा है, मुझे ऐसा हो रहा है ऐसा. वी ऑल हैव एक्सक्यूजेस, वी आर ऑलवेज वाइनिंग अबाउट इन लाइफ. सिर्फ कंप्लेन करते हैं हम किस बात के लिए, हमको क्या ओलंपिक्स में इस गोल्ड मेडल जीतना है, जीतना है जिंदगी एक ओलंपिक्स है. आई गेस देयर इज अ स्टूडेंट आई नो In my journey in BA, I've come across a lot of people. बहुत सारे लोगों को मिला हूँ, and with the help of Kalavati ma'am, I've met some of the beautiful people. Who? She got me in touch with blind people. अंधे लोग. कभी आपने किसी अंधे इंसान को मिला है? Have you all met? Yes, sir. They are the most beautiful and pure-hearted people you can ever meet. किस बात के लिए? क्योंकि उनके आप नहीं होते. किस बात के लिए? Because they see everyone as equal. उनको differences पता नहीं रहता. And I have come across people. Who are an absolute wonder.
I used to write exams to those blind people. And trust me, हम कितना hard work करते हैं ना, वो 1% भी उनके जितना हम नहीं करते. हम क्या करेंगे, वे नहीं है आंसर पढ़ाएंगे तो नहीं, ये चैप्टर बहुत ही ज्यादा पढ़ा है मुझे समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है करते हैं ना, करते हैं ना. लेकिन वो उनके पास किताब नहीं, वो लीटी से पढ़ना पड़ेगा उनको. एंड आई नो स्टूडेंट्स हु डोंट इवन, बिकॉज हमारा इकोनॉमिक्स कॉलेज है, हमारा टेक्स्ट बुक्स नहीं रहता है, बिकॉज ओनली देयर आर सेंट्रलाइज गवर्नमेंट बुक्स के लिए उतना ही लिपी जाते हैं, ऐसा ऑटोनोमस सिलेबस के लिए टेक्स्ट बुक्स नहीं मिलेंगे. सो दे ओनली हियर द आंसर्स एंड दे रिमेंबर इट. कोई कर सकता है यहाँ पे? आई डोंट थिंक सो. यू ऑल कैन रिमेंबर मे बी अ चैप्टर एट द मैक्स, लेकिन पूरा का पूरा सिलेबस सुन के याद रखना पॉसिबल है? नहीं है ना. लेकिन वो रखते थे. दीज आर स्मॉल थिंग्स दैट मेड मी नॉट टू यू नो वाइन अबाउट इन लाइफ. कंप्लेन नहीं करना. अभी आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज, वो है जब आप कुछ बनोगे ना तभी आप ज्यादा अटेंशन सीख करोगे. तो ज्यादा अटेंशन मतलब अटेंशन मिलने से क्या होता है पता है? लोगों को लगने लगता है कि ये इंसान को आगे नहीं जाने देंगे. They will start pulling you. खींचे खींचने के लिए बहुत सारे लोग, कोई हाथ पकड़ने के लिए नहीं आता है, लेकिन खींचने के लिए हजारों लोग पीछे खड़े हो जाते हैं. और मैं कहीं और से बात नहीं कर रहा, ये भी कैंपस के लोगों के बारे में बात कर रहा हूं. और कोई स्टूडेंट हैं क्या बुरे काम कर रहे, देयर विल बी हेटेड, देयर विल बी जेलस. सो डोंट बी अफ्रेड ऑफ दैट. रिसेंटली आई पास माय डिग्री लास्ट ईयर, और मेरे फाइनल ईयर में क्या हुआ था मैम को बहुत अच्छी तरीके से पता है. आई टॉप एवरी सेमेस्टर इन माई डिग्री, आई गॉट नेशनल इंटरनेशनल अवार्ड्स, दैट सीक अ लॉट ऑफ अटेंशन. और टीचर्स सबको अच्छा नहीं लगेगा. क्यों? क्योंकि वो एक सिस्टम जो है हमारा, वो आर्ट्स का स्टूडेंट है, ये कॉमर्स का स्टूडेंट है, ये वहां से आता है, यहां से वो आता है. तो ये बता रहा हूं कि सब एक जैसा नहीं होते. आई वॉज सफरिंग फ्रॉम अ डिजीज कॉल्ड जीवी सिंड्रोम. अगर वर्ड ऑफ इट, जीवी सिंड्रोम इज अ वेरी पर्टिकुलराइज डिसऑर्डर वेर यू कैन नॉट सी लाइट एट ऑल, वेर योर लेग्स एंड हैंड्स स्टॉप मूविंग एट ऑल. आपके पास यू कैन नॉट वॉक, यू कैन नॉट सी, यू कैन नॉट गो टू द डार्क, एंड आउट ऑफ नोवेयर यू गेट अनकॉन्शियस. तो ये मेरा फाइनल ईयर फिफ्थ सेमेस्टर का फाइनल एग्जाम है. क्या हुआ? आई वॉज वेरी वेरी वेरी. और अब फाइनल एग्जाम में जब आप एग्जाम नहीं दे पाते हो तो क्या होता है? यू विल हैव टू री राइट द एग्जाम, री एग्जाम लिखना पड़ता है. तब आई वाज सफरिंग फ्रॉम वेरी बैडली. आई वॉज नॉट एबल टू वॉक. मैम ने देखा है कि मैं कैसा आता था एग्जाम के लिए. देयर शुड बी टू पीपल होल्डिंग मी एंड आई हैव टू कम टू राइट द एग्जाम.
तभी भी कॉलेज के सो कॉल्ड एडमिनिस्ट्रेशन ने क्या किया, मुझे एग्जाम आई हैड वन रिक्वेस्ट दैट मुझे ऊपर तक चढ़ने नहीं होता है, मुझे कहा तो नीचे हॉल करके दे दो, अकेले को बताओ चलेगा। बट एडमिनिस्ट्रेशन वॉज लाइक चढ़ती वो हालत में व्हेन आई कुड नॉट मूव माई हैंड्स लेग्स एंड नॉट आई सी ब्राइटनेस आई रिक्वेस्टेड देम टू टर्न ऑफ द लाइट्स एंड क्लोज द विंडोज एटलीस्ट टू दैट मोमेंट, दे डिड नॉट डू इट, वो भी नहीं किया उन्होंने। लेकिन मैंने गिव अप नहीं किया, मैंने कंटिन्यूस वही हालत में चार एग्जाम दिए, चार एग्जाम वैसा ही आके मैं लिख के जाता था, सब कुछ होता, लेकिन एक एग्जाम के दिन आई वाज सपोज टू गेट अप एंड गो टू दैट एग्जाम, वो दिन कल एग्जाम था तो मैं ये रात में अनकॉन्शियस हो गया। आई हैड नो सेंसेस, माय पेरेंट्स हरीजी टुक मी टू द हॉस्पिटल, आई वाज एडमिटेड एंड मॉर्निंग आई कम टू माय कॉन्शियसनेस एट 7 द मॉर्निंग, और पहला मैं उठ के क्या बताता हूँ कि मुझे एग्जाम को लेके, लेकिन हॉस्पिटल में नहीं छोड़ा। सो अल्टीमेटली व्हाट हैपेंड वाज आई लॉस्ट टाइमिंग द एग्जाम, ट्रस्ट मी दैट वाज द बिगेस्ट फेलियर टू मी, बिकॉज आई न्यू व्हाट आई वर्क फॉर, I knew that every day I have put in the hard work not to give up, not to fail. I knew that I had this disorder, but I wanted to fight it. I wanted to go to the exam despite what it is, but I could not, and that hit me very hard. So that made me go into depression. From itna upset tha ki I remember Kalavati ma'am coming to me and telling like it's okay, happens. But I was like, no, it's not okay. I'm someone who has worked hard and done all this year to face this. No. But I, उन्होंने क्या बोला कि और एक semester है तुम्हारे पास। अभी हार मान लोगे कि तो क्या होगा? वो भी semester ऐसा ही करोगे? I fought. I got recovered and I went to the sixth semester. I ended up again topping sixth semester. But that one thing was that I have a backlog. क्योंकि मेरे सब फ्रेंड्स पास आउट हो गए लेकिन मैं बच गया. You know what that thing is? Especially being an extraordinary student from the very beginning and facing this kind of a thing was, I couldn't take it. I went into depression and lot of stuff. Again, I had to go through counseling and stuff like that. Then finally, I ended up clearing my fifth semester as well. And now I have been planning to go outside. So, ये सब क्या सिखाता है आपको? Never give up in life. एक, कभी give up नहीं करना है. Second, can you answer one by one? Anyone? We are just having a conversation. Don't be scared. Answer freely. Yeah? Be confident enough and you can definitely do it. And as he said, life is a journey. Roads mein speed breaker hote hai na. Kyun hote hai? Kyun hote hai? Slow down the road. Accident hone se bachane ke liye rehte hai. And difficulties are also for the same thing. Whenever there is problem, to accident होने से बचा रहा है आपको। गेम में हमारे एक लेवल पार करते हुए तो नेक्स्ट लेवल जाते हो ना, तो वो एक स्पीड ब्रेकर समझो। जब भी छोटा मोटा चीज आते रहता है तो क्या होगा,
those are just some couple of things. एक फील्ड ब्रेकर, हाँ चलेगा, स्लो डाउन करो और आगे है सफर, नहीं मुझे 100 किलोमीटर पर आवर में ही जाना है तो एक्सीडेंट तो होना ही है. What do I mean by 100 किलोमीटर पर आवर? आपको सक्सेस के ऊपर सक्सेस के ऊपर सक्सेस मिलता रहे तो क्या होता है, फोर कॉन्फिडेंस आता है, एटीट्यूड आता है, घमंड आता है कि मेरे से बढ़कर कोई नहीं आता है ना. नहीं कुछ नहीं, मैं चाहता हूँ तो मैं 100 करूँगा, मैं मुझे कौन डिबेट करने वाला है, डिबेट मैं करूँगा दिस आई ट्रस्ट मी, मैंने भी ये किया है. क्यों मुझे सक्सेस मिलता रहा मिलता रहा मिलता रहा तो क्या होता है, ओवर कॉन्फिडेंट. ये कोई आउट ऑफ द बॉक्स नहीं है, दिस इज ह्यूमन टेंडेंसी, हम सब इंसान हैं. लेकिन कब एक तो स्पीड लेकर आप पार करोगे तभी समझो, व्हेन यू एक्सेप्ट स्टार्ट एक्सेप्टिंग, कब आप एक्सेप्ट करने शुरू करोगे कि मेरे से भी बढ़कर कोई अच्छा है, दैट इज व्हेन यू आर रियली वन. ये एटीट्यूड ये इसमें रहना नहीं है कि मैं ही सब कुछ हूं, एक्सेप्ट करो कि कोई तुमसे बेहतर है तो है, क्या हुआ, बेहतर बनने के लिए क्या करना चाहिए, मेहनत मेहनत करना चाहिए ना. ऐसा है कि वो हमेशा तरीके से बेहतर ही रहेगा ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन वो फ्रेंडली कंपटीशन रहना चाहिए, ऐसा नहीं कि घमंड का कंपटीशन कि वो मेरे से बढ़कर ऐसा कैसा रह सकता है. जैसे प्रज्वल पृथ्वी मेरे साथ एक सहपाठी था प्रज्वल करके, वो अभी फिलहाल में पोलैंड में है. तो हमारे बीच तो बहुत बहुत ज़्यादा कंपटीशन, क्योंकि वो और मैं हमेशा नेक टू नेक कंपटीशन में रहते थे, हम हमेशा नेक टू नेक कंपटीशन में रहते थे. जितना वो 49 स्कोर करता था तो मैं 48 में रहता था, तो हमेशा हमारे बीच में वो फर्स्ट मेरा पेपर छोड़ के उसका पेपर छोड़ के मेरा पेपर ले जाता था कुछ ले आता. लेकिन हमेशा हमने कभी भी ये नहीं किया, जेलसी नहीं किया कि उसको इतना पैसा मिला है मुझे इतना, ऐसा नहीं. उसको मिला है तो मैं नेक्स्ट टाइम क्या करता था, ज़्यादा मेहनत करता था और ज़्यादा नेक्स्ट टाइम मेरे को ज़्यादा मार्क्स मिले तो वो ज़्यादा मेहनत. दिस इज फ्रेंडली कॉम्पिटिशन, कॉम्पिटिशन रहना चाहिए लाइफ में क्योंकि वो हमको बेहतर बनाती है. आई गेस आई हैव टेकन अ लॉट ऑफ टाइम, मुझे एक एंड करने दो. The poem is goes with the title लोग है ना, और ये मेरी जिंदगी का एक सफर ही रहा है. टाइटल क्या है, लोग है ना. तो अपनी खूबियां ढूंढ, कमियां निकालने के लिए लोग है ना. अगर रखना है कदम तो आगे रख, पीछे खींचने के लिए लोग है ना. सपने देखने हैं तो ऊंचे देख, नीचे दिखाने के लिए लोग हैं. अपने लिए जुनून की चिंगारी पड़कर जलने के लिए लोग हैं. अगर बनानी है यादें, अगर बनानी है तो यादें बना, बातें बनाने के लिए लोग हैं. प्यार करना है तो खुद से कर, दुश्मनी करने के लिए लोग हैं. अगर रहना है तो बच्चा बनकर रहे, समझदार बनाने के लिए लोग हैं. रखना है तो खुद पर रख, शक करने के लिए लोग हैं. तू सवाल ले खुद को, आईना दिखाने के लिए लोग हैं. तू खुद की अलग पहचान बना, भीड़ में चलने के लिए लोग हैं. तू कुछ करके जो दिखा दुनिया को, तालियां बजाने के लिए लोग हैं.